नगर विकास विभागाचा एक घोटाळा झाला तुम्ही आणि लवकरच मी त्यावर लवकरच दोन दिवसात नाशिक महानगरपालिका हद्दीत अंतर्गत खात्याअंतर्गत भूसंपादन घोटाळा बरे का भूसंपादन घोटाळा आणि त्यातून झालेले आठशे कोटीचे गैरव्यवहार नाशिक मधल्या आपल्या मर्जीतल्या बिल्डरांवर भूसंपादनाच्या नावाखाली आठशे कोटी रुपयांची कशी खैरात केली आणि हे पैसे आठशे कोटी बिल्डरांच्या माध्यमातून कोणाकडे गेले या संदर्भात मी एक दोन माझं काम चालू आहे संपलेलं आहे विस्तर तक्रार मी करतोय विकास खातं मुख्यमंत्र्यांच्या अधिपत्याखाली जे आहे मग ते ठाकरे सरकार असताना किंवा आता सर्व महानगरपालिका क्षेत्रामध्ये अशा प्रकारचे घोटाळे झाले हा जो पैसा राजकारणामध्ये येतोय सध्या महाराष्ट्राच्या तो कोणत्या माध्यमातून येतोय तु त्याचा खुलासा करतो विशेषत आहे नाशिक महानगरपालिका एका नाशिक महानगरपालिकेमध्ये एका व्यवहारात भूसंपादनाच्या आठशे कोटी रुपये गैरमार्गाने गोळा कर जनतेचा पैसा करधारकांचा पैसा बेकायदेशीरपणे भूसंपादन करून आपल्या मर्जीतल्या बिल्डरांना आठशे कोटी रुपये सरकारी तुजरीतून दिले आणि ते मनी लॉन्ड्रिंग हा पैसा मग हा जो शिवसेना फडणवीस गट आहे त्यांच्याकडे कसा पोचतोय हे मी दोन दिवसात तुमच्याकडे पुराव्यासह देत नाही पण आपला सरकार तेव्हा हा घोटाळा झालाय की नगरविकास खात्याचा घोटाळा आहे सरकार कोणाचं आहे नगरविकास मंत्री तेच होते आणि तेच आहे साधारण सतरा ते अठरा महत्वाचे बिल्डर आहेत जे शिवसेना फडणवीस गटाशी संबंधित आहेत त्यांना हा लाभ मिळावा म्हणून हे भूसंपादनाचा रेटा लावला शेतकऱ्यांना पैसे मिळाले नाहीत बिल्डरांना पैसे मिळाले भूसंपादनात आणि हे सगळे बिल्डर हे या मिंधे आणि कंपनीचे खास हस्तक आहे मध्ये तेच झालेलं आहे आणि ठिकठिकाणी भूसंपादनाच्या बाबतीत पण हेच होत आहे एमआयडीसी च्या बाबतीत भूसंपादनाच्या बाबतीत सुद्धा हेच होत आहे संपूर्ण राज्यभरामध्ये अशा प्रकारे लूट सुरू आहे मी फक्त सध्या नाशिक महानगरपालिकेतल्या भूसंपादनाचं एक प्रकरण देणार आहे त्यानंतर या राज्यामध्ये काय चाललं आहे तुम्हाला कळेल म्हटला मुख्यमंत्र्यांना तुम्हाला कळेल मी तुम्हाला पुराव्यासह सह देणार आहे सह या इथेच ती फाईल ठेवली जाईल तुम्ही ती फाईल चेक करू शकता गुजराती कंपनी मराठी माणसाला नोकऱ्या गुजरातच्या कंपनीने मराठी माणसाला नोकऱ्या नाकारला खरं आहे खरं आहे मुंबईमध्ये मध्ये एका गुजराती बेस्ड कंपनीनं मराठी लोकांनी अर्ज करू नये मराठी माणसानं महाराष्ट्रामध्ये अर्ज करू नये अशा प्रकारची भूमिका घेतल्यावर या महाराष्ट्राचं सरकार मुख्यमंत्री बरं का आणि जे म्हणतात आमची शिवसेना खरी जी शिवसेना मराठी माणसाच्या न्याय हक्कासाठी स्थापन झाली जी शिवसेना मोदी शहानी तोडली याच कारणासाठी की मराठी माणसाचा आवाज राहू नये या महाराष्ट्रात मुंबईत आणि ती, ती बुळचट शिवसेना शिवसेना फडणवीस गट त्याला मी बुळचड शिवसेना म्हणतो गांडू शिवसेना फडणवीसांची ती आयुष्यावर गप्पा आहे किंमत असेल तर आवाज द्या तर आम्ही बघतो काय करायचं ते काल सुद्धा घाटकुपर मधल्या एका सोसायटीमध्ये जिथे बहुसंख्य गुजराती राहतात शिवसैनिकांना येण्यापासून रोखलं मराठी आहेत म्हणून बुलचड शिवसेना काय करते जे गांडू आहेत ना हे शिवसेना फडणवीस गट ही गांडूंची सेना आहे काय करते या प्रश्न आमच्या समोर चिन्ह गुजराती पोहोचल म्हणजे फक्त गुजराती मशाल चिन्हाला नाकार विरोध करतात प्रश्न तो नाही प्रश्न मराठी माणसाच्या विरुद्ध चाललेले षडयंत्र आणि कारस्थान पोलीस बंदोबस्तात पॅनप्ले वाटावे लागतात मराठी उमेदवारांना हे पहा हे जी भुळच सेना आहे ना फडणवीसांची शिवसेनेची त्यांना आव्हान आहे आम्ही बघू काय करायचं ते उद्धव ठाकरे यांच्या नेतृत्वाखालच्या शिवसेनेने आव्हान स्वीकारलेलं आहे ये आह्वान स्वीकार लड़ू लड़ना शिवसेना खरी माना जो है बुढ़चट गांडू बोलता ते बीज़े बीज़े है लेके उज्ज्वल निगम को डिफेम किया जा रहा है बीजेपी की तरफ से भी इलेक्शन कमीशन को लेटर लिखा गया है कंप्लेन की गई है कि जो करकरे है हेमंत करकरे उनको कसाब की गोली से नहीं मरे वो पुलिस बात ऐसी है कि हेमंत करकरे शहीद है हेमंत करकरे देश के लिए लड़े जब कसाब और उनकी टोली मुंबई ले लाए यह आवान आम्मी स्वीकार आम्मी लड़ू आम्मी लड़ना पे जे आम की शिवसेना खरी मनना जे है बुड़चट गांडू ये का है बोलता है हर स्पष्ट सर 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 के के उज्जवल निगम को डिफेम किया जा रहा है बीजेपी की तरफ से भी इलेक्शन कमीशन को लेटर लिखा गया है कम्प्लेन की गई है की जो करकरे है हेमंत करकरे उनको कसाब की गोली से नहीं मरे वो बात ऐसी है कि हेमंत करकरे शहीद है हेमंत करकरे देश के लिए लड़े जब कसाब और उनकी टोली मुंबई में घुसी तो करकरे साहब उनके साथ लड़ रहे थे कसाब की गोली से लगे और कोई टेररिस्ट उनके गोली से लगे वो मेरा काम हमारा काम नहीं है लेकिन बैटल फील्ड पर करकरे साहब थे वो आई के चीफ थे उस वक्त दहशतवाद टेररिस्ट विरोधी जो हमारा जो ए, एक स्क्वाड था उसके प्रमुख थे तो अगर मुंबई पर टेरिस्ट हमला हुआ है तो मिस्टर हेमंत करकरे जो एजेंटी चीफ वहां गए उनकी टीम गई और वो शहीद हो गए अब कुछ लोगों ने उस वक्त सवाल उठाया था कि करकरे साहब का जो शहादत है वो रहस्यमय मैं ये नहीं मानता हूं उधर और भी पुलिस शहीद हो गए वहां और भी पुलिस अधिकारी शहीद हो गए आपको मालूम है अशोक कामते भी में हो करे भरी लाश में तुकारा मोमले शहीद हो गए यहां कर एक बहुत बड़ा युद्ध था देश के दुश्मनों के खिलाफ फिर भी करके साहब का नाम जो आया है विजय वितिवार साहब ने यह पहली बार नहीं कहा है मैं दो बात आपके तो सामने रख रह, रखता हूं उसके बावजूद आरएसएस और करकरे साहब का एक झगड़ा चल रहा है, एक संघर्ष चल रहा है, इसलिए इस प्रकार की बातें आती है यह मेरी राय है व्यक्तिगत मैं एक पत्रकार हूं एडिटर हूं लोगों से मेरी बातचीत होती इसलिए कि एटीएस ने उस वक्त दो लोगों को पकड़ा था टेरिस्ट एक्टिविटी में जिसमें साध्वी प्रज्ञा सिंह आपको मालूम और दूसरे कर्नल पुरोहित जो आर एस से आर एस एस से जुड़े हुए लोग थे दूसरे स्वामी दयानंद थे एक रमेश उपाध्याय थे मेरी याद अभी भी वो है मैं उस केस में उस वक्त स्टडी कर रहा था मेरे पास बहुत से लोग आते थे खास करके आर एस एस के लोग आते थे ये गलत तरीके से करके साहब ने एक्शन लिया है साध्वी प्रज्ञा सिंह कर्नल पुरोहित कर्नल पुरोहित की फैमिली मेरे पास आती कि हमारे लोगों को गलत तरीके से मिस्टर करकरे ने दर्शाया है और आर एस एस का उनका एक अंदरूनी संघर्ष चल रहा था उसकी वजह से मुझे लगता है ये थ्योरी सामने आई दूसरी बात विजय वेट्टेवर का नाम आप क्यों लेते हु करकरे ये एक किताब आपने पढ़ी होगी जिससे मेरा कोई समंध नहीं कर किताब किसने लिखी है जो हसन मुश्रीफ जो बीजेपी के साथ है उनके भाई ने लिखी है ऐसे मुशरीफ जो उस वक्त आईजी थे और वो हसन मुश्रीफ साहब आज बीजेपी के साथ है तो आप सवाल मुश्रीफ साहब से पूछिए ना आपके भाई ने किताब क्यों लिखी आपका क्या संबंध है उससे और उसमें भी यही थेरी है थे यही है इसलिए कि करकरे ने कर्नल पुरोहित जो आर एस के चेहते रहे हमेशा साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर उनके ऊपर आरोप था करकरे के ऊपर उनको टॉर्चर कर रहे एक शंकराचार्य थे कोई दयानंद स्वामी रमेश उपाध्याय से बहुत से लोगों को अरेस्ट किया था और वो आर एस एस और हिंदू परिषद के साथ जुड़े हुए थे इसीलिए आर एस एस की तरफ से ये बार बार ये थे सामने लेकिन मैं उसके ऊपर विश्वास ने रखता हूँ वहां टेरिस अटैक हो गया और उसमें उनको शहादत हो गई उज्जवल निगम की वजह से ये सब नाम आया मुझे मालूम क्या तो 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 है क्या कहना चाहते हैं एज टू गिव उज्जवल निगम यही हो रहा है देवेंद्र फडनवीस देवेंद्र देवेंद्र फडनवीस ने ये सवाल हसन मुसीब जी के जो भाई है जो आईजी थे उस वक्त उसने जो किताब लिखी है हु किल्ड कर करे उनसे ये सवाल मुसीब साहब से पूछना चाहिए और उस वक्त के आरएसएस के जो कार्यकर्ता थे जो करकरी जी के खिलाफ लगे थे उस वक्त कर्नल पुरोहित के बारे में साध्वी प्रज्ञा सिंह रमेश मेजर रमेश उपाध्याय तो ये बहुत बड़ी स्टोरी है लेकिन हेमंत करकरे देश के लिए शहीद हुए सर विजय वडेटीवार ये समय पे इलेक्शंस के समय मारे। सर, मारे। पे ऐसे स्टेटमेंट बोल रहे हैं बीजेपी को बीजेपी को एक्ट देता है सर एक कंपनी ने प्रॉपर मेल किया लेटर आया है सामने वायरल हुआ है क्या कहना चाहते हैं यहाँ महाराष्ट्र में एक गुजरात की कंपनी आती है और बोलती है हमारे कंपनी में मराठी लोग नौकरी के लिए रोजगार के लिए अप्लाई नहीं कर सकते ये हिम्मत कैसे होती है अगर हम गुजरात में गए और कहे कि गुजरात के लोगों ने अप्लाई नहीं करना चाहिए क्या न्याय है ये कौन सा कानून है शिवसेना यहाँ अब तक है शिवसेना फर्मिस्ट ग्रुप जो तो शिंदे वाली है मैं उनसे जानना चाहता हूं आप असली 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 बोल रहे हैं ना तो उसके ऊपर आपकी भूमिका क्या है महाराष्ट्र में मराठी मानूस अप्लाई नहीं करेगा तो और कौन करेगा गुजरात में गुजराती अप्लाई नहीं करेगा तो कौन करेगा पंजाब में पंजाबी करेगा यही हमारा एक कानून है जहां जो रहता है वहां उनको रोजगार मिलना चाहिए लेकिन शिवसेना को इसलिए तोड़ा है यहाँ का मराठी मानुस का आवाज और ताकत खत्म हो जाए चलिए थैंक यू। फटका बात नहीं। वायरल हुआ क्या कहना चाहते हैं महाराष्ट्र में एक गुजराती कंपनी आती है और बोलती है हमारे कंपनी में, में मराठी लोग नौकरी के लिए रोजगार के लिए अप्लाई नहीं कर सकते ये हिम्मत कैसे होती है अगर हम गुजरात में गए और कहे कि गुजरात के लोगों ने अप्लाई नहीं करना चाहिए ये क्या न्याय है ये कौन सा कानून है शिवसेना यहाँ अब तक है शिवसेना ग्रुप जो तो शिंदे वाली है मैं उनसे जानना चाहता हूं आप असली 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 बोल रहे हैं ना तो उसके ऊपर आपकी भूमिका क्या है महाराष्ट्र में मराठी मानुस अप्लाई नहीं करेगा तो और कौन करेगा गुजरात में गुजराती अप्लाई नहीं करेगा तो कौन करेगा पंजाब में पंजाबी करेगा यही हमारा एक कानून है जहां जो रहता है वहां उनको रोजगार मिलना चाहिए लेकिन शिवसेना को इसलिए तोड़ा है कि यहाँ का मराठी मानुष का आवाज और ताकत खत्म हो जाए चलिए थैंक यू अजीब नहीं है राजाभाजे दोन लाखा फरकाने आमडू नेता है कहीं लोग गेले मला माहिती भेटपत्रामध्ये आपलं मुख्यमंत्री जातक तथ्य नाही तुम्ही आमचे चाळीस आमदार का फोडले सांगा ना त्याच्यावर का बोलत नाही तुम्ही शरद पवार साहेबांचे चाळीस आमदार आमचे चाळीस आमदार स्वतः शेण खायचं आणि दुसऱ्याच्या तोंडाला वास घ्यायचा फडसा साहेबांचं साधारण हेच धोरण दिसतंय स्वतः शेण खा खा खायचं शेणात तोंड बुडवायचं तो। आणि दुसऱ्याच्या तोंडाला वास घ्यायचा